काकड़ासिंगी एक पेड़ की टहनी पर पाए जाने वाले गांठदार छाल होती है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से श्वसन संबंधी समस्याओं के लिए किया जाता है। खांसी और जुकाम, यह कफ को पतला करके बाहर निकालने में मदद करती है, जिससे बलगम वाली खांसी, जुकाम और अस्थमा में राहत मिलती है। बच्चों के रोग, यह बच्चों की खांसी, उल्टी और पेट से जुड़ी समस्याओं में फायदेमंद मानी जाती है। बुखार, यह अपने ज्वरनाशक, एंटीपायरेटिक गुणों के कारण बुखार को कम करने में भी सहायक है। त्वचा रोग, इसकी पत्तियों का पेस्ट त्वचा के संक्रमण और सूजन को कम करने में मदद कर सकता है। 2. पिप्पली मूल। पिप्पली मूल, पिप्पली, लॉन्ग पेपर, पौधे की जड़ होती है। इसे पाचन और श्वसन प्रणाली के लिए बहुत उपयोगी माना जाता है। पाचन में सुधार, यह अग्नि या पाचन अग्नि को बढ़ाकर भूख बढ़ाने और अपच, गैस और सूजन जैसी समस्याओं को दूर करने में मदद करती है। श्वसन संबंधी समस्याएं, खांसी, सर्दी और अस्थमा के लक्षणों को कम करने में यह बहुत प्रभावी है। यह बलगम को साफ करती है और सांस लेने में आसानी पैदा करती है। रोग प्रतिरोधक क्षमता, यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है, जिससे शरीर बीमारियों से लड़ने में सक्षम होता है। वजन प्रबंधन, यह मेटाबॉलिज्म को बढ़ाकर वजन घटाने में भी सहायक मानी जाती है। 3. सौंठ। सौंठ सूखे अदरक को कहते हैं और यह भारतीय रसोई में एक प्रमुख मसाला है जिसके कई औषधीय गुण हैं। पाचन तंत्र, यह पाचन को मजबूत करती है, अपच और पेट दर्द में तुरंत राहत देती है। यह पेट फूलने और गैस की समस्या को भी कम करती है। खांसी और जुकाम, अदरक की तरह सौंठ भी सर्दी, खांसी और गले की खराश में बहुत फायदेमंद होती है। इसका काढ़ा बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है। सूजन कम करना, इसमें मौजूद एंटी इंफ्लेमेटरी गुण जोड़ों के दर्द और सूजन को कम करने में सहायक होते हैं। शरीर को गर्म रखना, सर्दियों में इसका सेवन शरीर को गर्म रखने और ठंड से बचाने में मदद करता है। एक बात का ध्यान रखें, किसी भी जड़ी बूटी का उपयोग करने से पहले, खास तौर पर अगर आप गर्भवती हैं या किसी बीमारी से पीड़ित हैं, तो किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक से सलाह लेना बहुत जरूरी है ताकि सही मात्रा और विधि का पता चल सके।